बेबी मुझे दे दो और तुम यहीं पर रहो। ऐसा करने से क्या होगा जानते हो ना? अगर मैं यहीं रुका तो अगले राउंड में तुम्हें खुद को एलिमिनेट करना होगा या बेबी को। जानता हूं, इसका मतलब तुम इस बेबी को एलिमिनेट करके अकेले इनाम की रकम रखना चाहते हो। हमने इसके घोड़े नहीं, इंसान है।